जादू ही वैक्यूम क्लीनर। एक समय की बात है, एक गांव में एक चुड़ैल रहता था। उस चुड़ैल के पास एक जादू ही वैक्यूम क्लीनर था, जिसके मदद से वो लोगों को मार देता था। एक दिन की बात है, उस जादू ही वैक्यूम क्लीनर को मोटू और पतलू चुराने के बारे में सोचता है। फिर एक दिन जैसे ही चुड़ैल सो रहा होता है, वैसे ही मोटू और पतलू उस जादुई वैक्यूम क्लीनर को चुरा लेता है और उस चुड़ैल को अंत कर देता है वहीं पर।